देखिए ट्रेन का भी घूम रही है। ओह नो, क्या करना पड़ेगा? ओह माय गॉड, बेबी को तो हटाना पड़ेगा। ओह माय गॉड, चलो बेबी को हट, चलो बेबी चलो तुम साइड हो साइड हो। ओह नो, बेबी तुम यहाँ कैसे आ गया? ओह माय गॉड, चलो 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 साइड हो जाओ। ओह नो, चलो बेबी तो साइड हो गया। ओह नो, चलो ट्रेन अब तुम जाओ। ओह नो, देखिए ट्रेन तो जा रही है। ओह माय गॉड, देखिए ट्रेन, ओह नो, देखिए ट्रेन की पटरी तो गिरी गई ट्रेन। ओह माय गॉड, चलो अब तो उठाना पड़ेगा। ओह नो, चलो उठ जाओ उठ जाओ। ओह नो, बेबी नहीं आता तब तो बेबी आता तो बेबी को बहुत ही नुकसान होती। ओह नो, ओह माय गॉड, चले चले चले। ओह नो, अब चले आप लोग। ओह नो, चले बेबी तुम वहाँ कैसे गई थी? ओह नो, देखिए बेबी तो बहुत ही बदमाश हो गया है आज। ट्रेन की पटरी के पास जाके था। चलो तुम घर चलो, आज तुम्हारा घर नहीं पता चलेगा। तुम्हारे दादा तुम्हें बहुत ही खोजेंगे। चलो बैठ जाओ इस गाड़ी में। चलो बैठ गया, चलो बहुत ही बदमाश होते हैं। बहुत ही डांट मिलेगी। चलो बहुत ही तुम बदमाश हो गया है। ओह नो, चलो बेबी तुम अपनी जगह में बैठ जाओ। चलो बैठ जाओ बैठ जाओ। हे बेबी बैठ गया, चलो बैठ जाओ। और तुम गीत पियो और पियानो भी बजाओ। ओह नो, देखिए कितना अच्छा से आवाज कर रही है। कितनी अच्छी आवाज कर रही है पियानो। ओह नो, देखिए बेबी मुस्कुरा रहा है। ओह नो, वाह कितना अच्छा मुस्कुरा रहा है बेबी। ओह नो, देखिए यहाँ पे तो बेबी के फादर है। कितना अच्छा लग रहा है। ओह नो, बेबी यहाँ पे तो चेयर पे बैठी हुई है। वाह, ओह नो, देखिए यहाँ पे तो पेन डांस कर रही है। वाह कितनी अच्छी आवाज कर रही है। ओह नो, ओह माय गॉड, देखिए यहाँ पे तो घर रखी हुई है बेबी के पापा के पास। ओह नो, चलो चल करके देखते हैं किससे चलता है ये घर। ओह नो, वाह कितना अच्छा, कितनी अच्छी आवाज कर रही है। और देखिए यहाँ पे बेबी की मॉम स्कूटी में बैठी हुई है। और ये टोटो है, ये रेसिपी है। वाह कितनी अच्छी है। और देखिए बेबी का घर में तो बहुत ही सारे सामान है। और नो, फिर भी बेबी इतना बदमाश हो गया है। लास्ट ट्रेन के पटरी के पास जा करके था। और नो, और जाएगा बेबी बोलो? नहीं नहीं जाऊंगा। ठीक है नहीं